ऑलरेडी स्टडीड अबाउट हाउ टू कैलकुलेट द कोएफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज बाय यूजिंग वेंचुरीमीटर प्रैक्टिकली. ओके नाउ एंड टुडे आई एम गोइंग टू स्टार्ट अवर थर्ड एक्सपेरिमेंट दैट इज कैलकुलेटिंग द कोएफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज बाय यूजिंग ऑरिफाइस मीटर. ओके सी हियर द एम ऑफ आवर एक्सपेरिमेंट इज to determine the coefficient of discharge that is CD using the orifice meter, and the objectives of our experiment is to understand the effect of decrease in area on the velocity and pressure of the flow fluid, okay, and to understand the relationship between velocity and pressure of flowing fluid. As we know, because we have already learned about orifice meter in fluid mechanics, orifice meter is the one of the most important device to measuring the flow rate, and by using the flow rate we can easily find out the discharge. Okay, सभी को पता है कि हम लोगों ने लास्ट इसमें कौन सा लिए थे, वेंचुरी मीटर का लिए थे, जिससे हम लोग क्या कर रहे थे, कोएफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज कैलकुलेट कर रहे थे. अभी एक्सपेरिमेंट नंबर 3 में हम लोग क्या करेंगे, वेंचुरी मीटर के जगह पे ऑरिफाइस मीटर यूज करेंगे. ओके सी हियर इज द एक्सपेरिमेंटल और प्रैक्टिकल सेटअप ऑफ ऑरिफाइस मीटर. सेम है जैसा वेंचुरी मीटर का था. ओके जैसा वेंचुरी मीटर का था सेम हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पे वेंचुरी मीटर के जगह पे ऑरिफाइस मीटर लगा रहे हैं. ठीक है, यहाँ पे ऑलरेडी दिख रहा है ये क्या है, सम टैंक है. ये जो है ये हमारा क्या रहता है, सम टैंक, दैट इज रिजर्वायर. मैंने लास्ट प्रैक्टिकल में भी आपको समझाया था. ठीक है, और ये क्या रहता है हमारा, मेजरिंग टैंक. ठीक है ना, मेजरिंग टैंक रहता है जहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, जो हमारे वाटर की लेंथ है कितने सेंटीमीटर वो हम लोग गिनते हैं. ठीक है, और यहाँ पे जो लगा हुआ है, यहाँ पे हम लोग ऑरिफाइस मीटर कनेक्ट करेंगे. ऑरिफाइस मीटर को ये जो ट्यूब्स लगी हुई है ये किससे, ये रहती है कनेक्टेड, मैनोमीटर से कनेक्टेड रहती है, जहाँ पे हम लोग प्रेशर हेड कैलकुलेट करते हैं. ठीक है, और यहाँ पे मोटर दी हुई रहती है, दैट इज पंप दिया हुआ रहता है. ठीक है, तो क्या होता है वो तो अभी हम लोग नेक्स्ट इसमें देखेंगे. ठीक है, ओके सी दिस इज द प्रैक्टिकल सेटअप ऑफ ऑरिफाइस मीटर. नाउ थ्योरी, इट वर्क्स ऑन द सेम प्रिंसिपल एज अ वेंचुरी मीटर. Second is, it consists of a flat circular plate which has a circular sharp edge hole called orifice. It is an opening in the side or bottom of a vessel or a tank throughout which liquid will flow under the condition that the liquid surface is always above the top edge of the opening. And fourth is the orifice diameter is 0.5 times the diameter of pipe. Okay, जो हमारा ऑरिफाइस का वो आप लोगों को पता है, मैंने ऑरिफाइस जब पढ़ाई थी फ्लूड मैकेनिक्स में डायरेक्ट सेकेंड ईयर वालों को, तो मैंने तब बताई भी थी आप लोगों को, ऑरिफाइस डायमीटर इज 0.5 टाइम्स द डायमीटर ऑफ द पाइप. And fifth is, the differential manometer is connected at section 1, which is at the distance of about 1.5 to 2 times the pipe diameter upstream from the orifice plate, and at section 2, which is at the distance of about half the diameter of the orifice on the downstream side from the orifice plate. Okay. The basic principle on which the orifice meter works is that by reducing the cross-sectional area of the flow of passage, a pressure difference between the two sectional is developed, and the measurement of the pressure difference enables to determination of the discharge through pipe. Now see the last point. However, an orifice meter is a cheaper arrangement. See, ये question आप लोगों को पूछता है. Orifice meter is a cheaper arrangement for discharge measurement through pipe, and its installation requires a smaller length as compared to venturi meter. Okay, see here is the diagram of orifice meter, and this diagram shows how to work orifice meter. Okay, as you know, orifice is the one of the most important device to measuring the flow rate by and by using the flow rate we can easily find out the
discharge. Okay, an orifice meter is the differential pressure flow meter, which reduces the flow area using an orifice meter. An orifice is a flat plate with a centrally drilled hole. जो मैंने आप लोगों को बताई हूँ उसमें क्या रहता है, यहाँ पे एक प्लेट्स रहती है जहाँ पे एक क्या होता है, एक होल क्रिएट रहता है, मतलब होल रहता है जो कम डायमीटर करेगा एज कम्पेयर टू इस पाइप के डायमीटर के, ठीक है ना. एन ओरिफाइस इज अ फ्लैट प्लेट विद अ सेंट्रली ड्रिल्ड होल मशीन टू अ शार्प एज. इसकी जो एज रहेंगी वो क्या रहती है, शार्प सी हियर दिख रहा है, ये क्या रहता है हमारा डायमीटर, मतलब ये स्मॉल डायमीटर रहता है. सेम वर्क करता है एज अ वेंचुरी मीटर. वेंचुरी मीटर में हम लोग क्या यूज करते हैं, थ्रोट, थ्रोट जो पोर्शन रहता है वो, मतलब जो डायमीटर ऑफ पाइप रहेगा वो हम लोग लेस ये करते हैं, यूज करते हैं, ठीक है. लेकिन इसमें क्या होता है, इसमें हम लोग प्लेट यूज करते हैं जिसको क्या रहता है, एक स्मॉल डायमीटर रहता है, जिससे क्या होता है वाटर जो रहती है हमारी उसका जो ये वहां से क्या होता है कॉम्प्रेस हो जाता है, जो फ्लो रहेगा वो कॉम्प्रेस हो जाएगा और वेलोसिटी ऑफ वाटर बढ़ जाएगा. ओके, समझ में आ गया यहाँ तक, कोई प्रॉब्लम. द ओरिफाइस प्लेट इज इंसर्टेड बिटवीन टू फ्लेजेस परपेंडिकुलरली टू द फ्लो सो दैट द फ्लो पासेस थ्रू द होल विद द शेप एज. द ओरिफाइस प्लेट इज इंसर्टेड बिटवीन टू फ्लेजेस परपेंडिकुलरली टू द फ्लो सो दैट द फ्लो पासेस थ्रू द प्लेट होल विद द शार्प एज ऑफ द ऑरिफाइस पॉइंटिंग टू द अपस्ट्रीम. ओके, वही है जो मैंने आप लोगों को ये अभी बताया था, ठीक है. यहाँ तक सभी को समझ में, ऑरिफाइस कैसे वर्क करता है, एनी प्रॉब्लम. जब वाटर फ्लो होगा ऑरिफाइस मीटर से, यहाँ पे हम लोग क्या लगाते हैं, एक डिस्क लगाते हैं जो कि क्या रहती है, जिसमें क्या रहता है एक होल रहता है. वहां से क्या हो रहा है, जो वाटर फ्लो हो रहा है वो वहां पे क्या होगा, कॉम्प्रेस हो जाएगा सीयर, और जब वो आउटलेट पार्ट में निकलेगा तो वो इस तरीके से फ्लो होगा, ठीक है. तो यहाँ पे जो प्रेशर रहेगा, प्रेशर ऑफ द वाटर जो फ्लो रहेगा, प्रेशर ऑफ फ्लो जो रहेगा, हम लोग वो मेजर करेंगे और उससे हम लोग क्या मेजर करेंगे, डिस्चार्ज मेजर करेंगे, ठीक है. तो वो हम लोगों को प्रैक्टिकली इसमें करना है, गेट इट. सो स्पेसिफिकेशन जो हमारे पास अपराटस है, जो सेटअप है, प्रैक्टिकल सेटअप है, उसका स्पेसिफिकेशन मैं आप लोगों को बता रही हूँ. वेंचुरी मीटर भी वहाँ पे अटैच रहता है, जिसका रेशियो दिया है 0.5 मेड अप ऑफ एक्रेलिक मटेरियल. ओके, तो ये मैंने लास्ट इसमें ही बताया था वेंचुरी मीटर का. और ऑरिफाइस मीटर का भी सेम है, जो कैपिटल डायमीटर है वो अपना रहेगा 25 mm एंड स्मॉल डायमीटर मतलब ऑरिफाइस डायमीटर जो रहेगा 12.5 mm. ओके, नाउ सम टैंक, जो मैंने आप लोगों को रिजर्वायर दिखाया था, दैट इज अवर सम टैंक. उसका एरिया है 90 100 × 400 × 300 mm हाइट. मटेरियल उसका है माइल्ड स्टील शीट है, ठीक है, 18 गेज विथ FRP कोटिंग फ्रॉम इनसाइड एंड पाउडर कोटिंग एट आउटसाइड. क्यों करते हैं हम लोग, क्योंकि वाटर से वो डैमेज नहीं होना चाहिए, जो हमारी टैंक है वो डैमेज नहीं होना चाहिए इसीलिए, ठीक है. नाउ मेजरिंग टैंक, मेजरिंग टैंक का पर्पस क्या रहेगा, जो कलेक्टिंग टैंक रहेगी जिसमें वाटर कलेक्ट हो रहा है, ओके, तो वो कितने टाइम में उसमें वाटर कितना कलेक्ट हो रहा है, कितना लेवल पे वो जा रहा है, वो हम लोगों को मतलब जैसे अभी समझ लो कि मैं वाटर उसमें मेजरिंग टैंक में अगर वाटर फ्लो हो रहा है, वाटर कलेक्ट हो रहा है, तो क्या होगा, कितने टाइम में कितना वाटर कलेक्ट हुआ, ये हम लोगों को मेजरिंग टैंक थ्रू फाइंड आउट करना है. क्या रहेगा उसमें, साइज है मेजरिंग टैंक का, दैट इज 400 × 300 × 300. 400 इज अ लेंथ एंड इज अ विड्थ एंड इज अ हाइट. मटेरियल माइल्ड स्टील शीट है, ओके, 18 गेज विथ FRP कोटिंग फ्रॉम इनसाइड एंड पावर कोटिंग पाउडर कोटिंग टू आउटसाइड पिजोमेट्रिक ट्यूब विद द स्केल ऑफ फ्लो मेजरमेंट सीयर. मेजरिंग टैंक में क्या लगा हुआ है हमारा, पिजोमेट्रिक ट्यूब लगा हुआ है, जिससे हम लोग क्या ये करेंगे, मतलब जो वाटर है अपना वो कितना सेंटीमीटर हम लोग वो मेजर करेंगे, ठीक है, कितना सेंटीमीटर वहां पे वाटर कलेक्ट हुआ है वो हम लोग मेजर करते हैं, कितने टाइम में कितना सेंटीमीटर कलेक्ट हुआ वो हम लोग मेजर करते हैं, ठीक है. देन मोनोब्लॉक पंप,
विथ अ रिक्वायर्ड बायपास वॉल्व एंड सक्शन पाइपिंग, फ्लेक्सिबल होस पाइप, जो हमारा पंप रहेगा, ठीक है ना, उसका ये स्पेसिफिकेशन दिया हुआ है, होस पाइप फॉर कनेक्टिंग द बेसिक यूनिट टू द सम टैंक, ओके, कैपेसिटी ऑफ मोनोब्लॉक पंप इज 0.5 HP, सिंगल फेज 230 वोल्ट, ओके, एंड साइज ऑफ दैट मोनोब्लॉक पंप इज 25 mm × 25 mm, एंड स्पीड ऑफ दिस पंप इज 2780 RPM, करंट इज 2.5 एम्पियर्स, एंड हेड इज 6 to 24 मीटर. गेट इट? दीज आर द स्पेसिफिकेशन ऑफ पार्ट्स ऑफ द एक्सपेरिमेंटल सेटअप. नाउ द प्रोसीजर, सी, क्लोज द वॉल्स ऑफ इनलेट पाइप, ऑरिफाइस मीटर, पाइप लाइन एंड मैनोमीटर. देन द गेट वॉल ऑफ द पाइप लाइन सिलेक्टेड फॉर द एक्सपेरिमेंटेशन इज ओपन, ओके. देन द नीडल वॉल्स ऑफ द करस्पॉन्डिंग मैनोमीटर एंड ऑरिफाइस मीटर आर ओपन. देन एडजस्ट द कंट्रोल वॉल, ओके, केप्ड एट द एग्जिट साइड ऑफ द ऑरिफाइस टू डिजायर्ड फ्लो रेट एंड मेंटेन द फ्लो विद द हेल्प ऑफ कंट्रोल वॉल, ओके. नोट डाउन द रीडिंग्स ऑफ द मैनोमीटर एंड टाइम फॉर 10 सेंटीमीटर राइज इन मेजरिंग टैंक. हम लोग क्या करेंगे, जो हमारा मेजरिंग टैंक है वहां पे 10 सेंटीमीटर जितना अबो जा रहा है वाटर, वो उसका टाइम हम लोग मेजर करेंगे. स्टॉप वॉच रहेगी हमारी, स्टॉप वॉच से हम लोग क्या करेंगे, टाइम मेजर करेंगे कि इतने टाइम में 10 सेंटीमीटर वाटर राइज हुआ है इन कलेक्टिंग टैंक, ओके. नाउ एडजस्ट द गेट वॉल एंड रिपीट द एक्सपेरिमेंट. फिर से हम लोगों को दो तीन रीडिंग लेने के लिए सेम प्रोसीजर करना पड़ेगा, ओके. सी, हियर इज द वीडियो ऑफ आवर एक्सपेरिमेंट. वी कैन सी हियर द एक्सपेरिमेंटल वर्किंग. दिस इज द सेटअप ऑफ आवर, हियर वी कैन सी द एक्सपेरिमेंटल सेटअप ऑफ फ्लो थ्रू ऑरिफाइस मीटर. ऑरिफाइस मीटर इज फ्लो रेट मेजरिंग डिवाइस. इट कंसिस्ट ऑफ अ प्लेट अप विथ द होल इन orifice at the center. See, you can see here the orifice meter. This plate is placed in the pipeline. The pressure drop across the orifice meter changes with flow rate. Orifice meter works on Bernoulli's principle. Okay, यहाँ पे दो tubes लगी हुई है जो कि attach है to the manometer. Okay, यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, प्रेशर हमारा जो है, प्रेशर हम लोग मेजर करेंगे फ्रॉम दिस मैनोमीटर. मैंने लास्ट इसमें भी वेंचुरीमीटर में भी हमने देखा था कि मैनोमीटर थ्रू हम लोग क्या कर रहे थे, प्रेशर मेजर कर रहे थे. हियर इज द वॉल, एडजस्टिंग वॉल. दिस इज एडजस्टिंग वॉल. जब हम वाटर फ्लो करेंगे तो क्या होगा, जो इसमें कलेक्टिंग टैंक जो है वहां पे रीडिंग दिखाएगा जो कितने सेकेंड में. जैसे हम लोग अभी 10 सेंटीमीटर से स्टार्ट कर रहे हैं सपोज, ठीक है, 10 सेंटीमीटर से स्टार्ट कर रहे हैं, तो कितना टाइम लगा हम लोगों को 10 सेंटीमीटर तक रीच होने के लिए, और उसमें भी हम ये जो प्रेशर हेड है वो इसमें मैनोमीटर में शो करेगा, ठीक है. तो यहाँ से हम लोग प्रेशर हेड देखेंगे. वन सेकेंड, ठीक है. तो ये दोनों ट्यूब्स लगी हुई है और यहाँ पे क्या लगा है हमारा मैनोमीटर, जहां पे हम लोग क्या करेंगे, हमारा प्रेशर हेड काउंट करेंगे, ओके, बोथ साइड्स, ऑन बोथ साइड्स जब वाटर फ्लो होगा, ठीक है. सी हियर, ये जो यहाँ पे हम लोगों को दिख रहा है, वी कैन सी हियर, दिस इज अ पीजोमीटर एंड दिस इज कंट्रोल वॉल, ठीक है. हम यहाँ से क्या करेंगे, हमारा जो प्रेशर है वो एडजस्ट करेंगे, वाटर फ्लो एडजस्ट करेंगे, ठीक है.
जब वो फ्लो होगा किससे, ओरिफाइस मीटर से, तो यहाँ पे कलेक्टिंग टैंक में जितना वाटर फ्लो ये हो रहा है, क्या हो रहा है, कलेक्ट हो रहा है, तो यहाँ पे शो करेगा, देखो 10 पेजोमीटर में 10 सेंटीमीटर शो कर रहा है कि उस 10 सेंटीमीटर को कलेक्ट होने के लिए कितना टाइम लगा, वो हम लोगों को स्टॉपवॉच में देखना है। और यहाँ पे जो प्रेशर है, कहाँ पे, ऑरिफाइस मीटर में जो प्रेशर हमारा दिख रहा है, देखो प्रेशर डिफरेंस दिखेगा, यहाँ से हम लोग प्रेशर डिफरेंस निकालेंगे, सी यहाँ से हम लोग रीडिंग लेंगे, ठीक है, H1 और H2 की रीडिंग रहेगी ये, वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगी कि रीडिंग हम लोग कैसे लेते हैं, ठीक है। तो ये हमारा एक्सपेरिमेंटल वर्किंग है कि हम लोग इस तरीके से रीडिंग्स ले सकते हैं। ओके, नाउ सी सी हाउ टू टेक रीडिंग, यहाँ से हम लोग रीडिंग कैसे लेंगे वो मैं आप लोगों को बताती हूँ। देखो क्या हो रहा है, यहाँ से रिजर्वायर से बाय पंप वाटर फ्लो होगा, ओके, वाटर फ्लो हो रहा है, और कितने सेकंड के लिए, देखो यहाँ पे दिखा रहा है, यहाँ का जो रीडिंग है ये, और ये चेंजेस जो हो रहे हैं, देखो यहाँ से वाटर फ्लो होगा थ्रू दिस पाइप, यहाँ पे ऑरिफाइस मीटर लगा हुआ है, ओके, ऑरिफाइस मीटर में क्या होगा, प्रेशर चेंजेस होंगे एट बोथ पॉइंट्स, एट इनलेट पॉइंट एंड आउटलेट पॉइंट, ओके। तो ये प्रेशर हम लोगों को मेजर करना है, ये हमारा यूट्यूब मैनोमीटर लगा हुआ है, और हियर इज द पीजोमीटर, ठीक है। जैसे वाटर जा रहा है यहाँ से, यहाँ पे प्रेशर चेंज होगा, और अगेन क्या हो रहा है, देखो यहाँ पे मैं ये जो रीडिंग्स है वो हम लोग किसमें ले रहे हैं, लेंथ पर मिनट, मतलब जो हम लोग निकालेंगे, ठीक है, रीडिंग्स निकालेंगे। तो जैसे अभी मैं अगर ले रही हूँ, वेट, अगर मैनोमीटर, ये फर्स्ट रीडिंग होने के बाद हमारा मैनोमीटर हम लोग फिर से चेंज कर सकते हैं, वो उसी के लिए है, ठीक है। तो देखो अभी अगर मैं समझ लो कि 10 सेंटीमीटर मेरा जो वाटर है, वेट, 10 सेंटीमीटर यहाँ तक, 10 सेंटीमीटर वाटर यहाँ पे कलेक्ट हुआ इन मेजरिंग टैंक, ओके, 10 सेंटीमीटर वाटर कलेक्ट हुआ कितने टाइम में, 18 टाइम में, लेंथ पर मीटर मतलब 18 टाइम में मेरा, 18 सेकेंड में मेरा 10 सेंटीमीटर, ठीक है। तो 10 सेंटीमीटर तक ये यहाँ पे जो रीडिंग्स आ रही है वो कितनी आ रही है वो मुझे फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो मैंने अगर समझ लो, मैं जो रीडिंग्स आपको बताऊंगी बाद में कि वो कितनी आ सकती है, पहले आप लोग देख लो कि ये कैसे वर्क करता है और हम लोग रीडिंग कैसे ले सकते हैं इसकी। सी हियर, हियर इज द ऑब्जर्वेशन टेबल, दिस इज कंट्रोल वॉल बाय विच वी कैन कंट्रोल द वॉटर फ्लो, ओके। तो आप लोगों को वर्किंग उसका समझ में आ गया, वर्किंग और रीडिंग हम लोग कैसे ले रहे, आई थिंक वो भी समझ में आ गया, ठीक है। तो हम लोग नेक्स्ट लेंगे उसका, देन ऑब्जर्वेशन टेबल, ओके। अभी ऑब्जर्वेशन हम लोग क्या करेंगे, सी हियर, D1 इज द डायमीटर ऑफ इनलेट ऑफ वेंचरीमीटर, नहीं हम लोगों को यहाँ पे ऑरिफाइस मीटर लिखना चाहिए, ठीक है। तो ये ऑरिफाइस मीटर का डायमीटर सेम है जो वेंचरीमीटर का है, सेम हम लोग अपने इसमें वही ले रहे हैं ऑरिफाइस मीटर के लिए, दैट इज 25 mm, एंड थ्रोट ऑफ द वेंचरीमीटर और इंटरनल डायमीटर ऑफ द ऑरिफाइस मीटर इज 12.5 mm, ओके। एंड स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ मैनोमेट्रिक फ्लूड मर्क्यूरी, वो हम लोग जो मैनोमीटर में हमारा रहता है उसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी 13.6 ही लेते हैं, ओके। सी हियर इज द ऑब्जर्वेशन टेबल। अभी हम लोगों ने देखा कि मैं जब हम वो कर रहे थे, जब एक्सपेरिमेंट कर रहे थे, तब क्या हो रहा था, जो प्रेशर है मैनोमीटर में, जो प्रेशर है दिखा रहा था, ठीक है। तो एक जैसे मैं यहाँ पे मेरी वैल्यू आ रही है, वेट मिनट, अगर मेरी मैनोमीटर की फर्स्ट रीडिंग आ रही है, दैट इज 92, ओके, और सेकेंड मेरी वैल्यू आ रही है इधर जो ये है उसकी आ रही है मेरी 94, दिस इज 94, हाँ,
ये मेरी वैल्यूज अगर आती है, किसकी है ये, मैनोमीटर्स की रीडिंग है ओनली, ओके। कौन से इस पे, जब मेरा टाइम जो रहेगा 10 सेंटीमीटर वाटर जब कलेक्ट हो रहा है इन कलेक्टिंग टैंक, तो टाइम कितने टाइम में, 18 सेकेंड, गेट इट। और फिर हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं, इसका प्रेशर डिफरेंस, प्रेशर हेड निकाल रहे, तो 90 माइनस 92 माइनस 94 कितना आएगा। सी ईयर हमारा जो यूट्यूब मैनोमीटर है वो ऐसा रहता है, हम लोगों ने लास्ट सेमेस्टर में पढ़ा है, ठीक है। तो ये जो हेड रहेगा, दिस विल बी आवर पॉजिटिव, और इधर का जो रहेगा दिस विल बी आवर निगेटिव, ओके। ये हम लोगों ने देखा है, ठीक है। तो क्या होगा, जैसे यहाँ पे 92 माइनस माइनस 94, ये जो हेड रहेगा मेरा, जैसे 94 आया हुआ है यहाँ पे रीडिंग मेरा, ठीक है, तो वो 94 है, तो वो मैं माइनस करूंगी, दैट इज क्या होगा, 92 प्लस 94 होगा, दैट मीन्स 186, 186 होगा, समझ में आ रहा है। तो इस तरीके से हम लोग वैल्यूज निकाल के क्या करेंगे, हमारे पास फॉर्मूलेज है। मैं अभी यहाँ पे रीडिंग्स एक बार आप लोगों को लिखवा के दे देती हूँ। एक रीडिंग ये मिल गई हम लोगों को, देन हम लोगों ने क्या किया है, और 10 सेकेंड के लिए, 10 सेकेंड वाटर राइज के लिए क्या किया, टाइमिंग चेक किया, तो कितना था हमारे पास टाइमिंग, समझ, सपोज 24 सेकेंड्स, ओके। और जो हमारा मैनोमेट्रिक ये मिला था, रीडिंग मिला था, दैट इज 57, एंड जो भी है क्या वैल्यू आती है, जो भी आएगी अपनी, कुछ भी आ सकती है, दैट इज आई थिंक मैं यहाँ पे लिख रही हूँ 50, फिफ्टी एट लिख देती हूँ, नो प्रॉब्लम, ठीक है। तो इसकी एडिशन हम लोग यहाँ पे करेंगे, अगर ये इतने टाइम के लिए हम लोगों को इतनी रीडिंग मिल रही है नाउ, और अगर हम लोग 10 सेंटीमीटर वाटर राइज करने के लिए हम लोग अगर टाइमिंग लेते हैं, तो वो रहेगा अपना, दैट इज 35, ठीक है। 35 सेकेंड में हम लोगों को और प्रेशर हेड मिलेगा, तो अगर वो मेरी रीडिंग मिलती है बाय सपोज 24, 24, ओके। तो इनकी एडिशन करेंगे, इनकी भी एडिशन करेंगे, तो हमको ये तीनों वैल्यूज हमारी मिल जाएगी। मेरा बोलने का मतलब वही था कि हम लोग अगर रीडिंग्स लेते हैं बाय सपोज दीज आर द एग्जांपल्स ऑफ द रीडिंग, ओके, तो हम लोग ये अगर रीडिंग्स लेते हैं तो वी गेट द वैल्यू ऑफ क्यू ए, क्यू एक्चुअल, ओके, एंड क्यू थियोरेटिकल, ओके। सी हियर आर द फॉर्मूलेज कैलकुलेशन। फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग क्या करेंगे, एक्चुअल डिस्चार्ज फाइंड आउट करेंगे, जिसका फॉर्मूला है यहाँ पे क्यू एक्चुअल इक्वल्स टू ए इंटू एच अपॉन टी, वेयर ए इज द एरिया ऑफ मेजरिंग टैंक इन सेंटीमीटर्स। देखो मैंने आप लोगों को जो हमारा मेजरिंग टैंक है उसका स्पेसिफिकेशन बताया हुआ है, उससे हम लोग उसका एरिया निकाल सकते हैं, ओके। देन हाइट डिफरेंस इन पिजियोमीटर, जो मैंने आप लोगों को रीडिंग्स बताई हूँ हाइट डिफरेंस की, एच इक्वल्स टू H1 माइनस H2, ठीक है। तो वो हम लोग यहाँ पे एच की वैल्यू पुट आउट करेंगे, पुट डाउन करेंगे। देन टाइम, टाइम टू कलेक्ट वाटर फॉर अ हाइट डिफरेंस ऑफ एच सेंटीमीटर मेजर्ड इन सेकेंड, जो कि हम लोगों ने किया है, सी हियर लास्ट इसमें हम लोगों ने वो किया था। नाउ थियोरटिकल डिस्चार्ज, द रिलेशनशिप बिटवीन फ्लो रेट एंड प्रेशर ड्रॉप कैन बी डिटरमाइंस यूजिंग बर्नौलीज इक्वेशन, बाय अप्लाइंग द बर्नौलीज इक्वेशन टू द अपस्ट्रीम सेक्शन एंड डाउनस्ट्रीम सेक्शन, एंड एक्सप्रेशन फॉर द डिस्चार्ज इज ऑब्टेन, दैट इज क्यू इक्वल्स टू सी डी इंटू ए जीरो ए वन अंडर रूट ट्वाइस जी एच, ओके, बाय अंडर रूट ए वन स्क्वेयर माइनस ए जीरो स्क्वेयर, ओके। यहां तक समझ में आ गया सभी को, डोंट अनम्यूट।
तो ये हम लोगों को फॉर्मूला मिल रहा है हम लोगों को थियोरेटिकल डिस्चार्ज का. बाय दिस वी कैन कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ आवर थियोरेटिकल डिस्चार्ज, वेयर A0 इज द एरिया एट इनलेट साइड इन सेंटीमीटर स्क्वायर एंड A1 इज द एरिया एट थ्रोट इन सेंटीमीटर स्क्वायर, जो हमारा ऑरिफाइस मीटर का ये दिया हुआ है. ठीक है, तो ये हम लोग कैसे फाइंड आउट करेंगे, हमारे पास डायमीटर्स है ना, मैंने जो बताई थी आप लोगों को डायमीटर ऑफ पाइप का डायमीटर हम लोगों ने कितना लिया था, 25 सेंटीमीटर, एंड ऑरिफाइस होल का जो डायमीटर था दैट इज 1.25. ओके, तो वो हम लोग लेंगे. तो क्या करेंगे, एरिया कैसे निकालेंगे, क्योंकि वो सर्कुलर है, पाई बाय 4 d² तो हम लोगों को A0 A1 मिल जाएगा. ठीक है, तो ये एरिया मिल जाने के बाद h इज द हेड डिफरेंस इन द मैनोमीटर कन्वर्टेड टू द सेंटीमीटर ऑफ वाटर. पहले 1 h के लिए निकालेंगे, मतलब तीन, अगर जब मैंने 3 रीडिंग्स लिए हुए हैं, ठीक है, तो 3 रीडिंग के लिए मैं इससे फाइंड आउट करूंगी. ओके, देन g इज द एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, जिसकी वैल्यू हम लोग 9.81 लेते हैं ऑलवेज. ठीक है, तो ये हो गया हमारा क्यू थेरोटिकल. ठीक है, देन क्या करेंगे, दोनों अगर हम लोगों को एक्चुअल और थेरोटिकल मिल गए तो हम लोग क्या कर सकते हैं, फाइंड आउट कर सकते हैं दैट इज आवर कोएफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज. ओके, तो यहां से हम लोगों को कोएफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज मिल जाएगा. एनी डाउट, देन वी कैन राइट हियर द रिजल्ट, दैट इज एवरेज कोएफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज ऑफ ऑरिफाइस मीटर इज फाउंड. तो एवरेज निकालना है हम लोगों को, 3 रीडिंग्स के 3 कोएफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज मिलेंगे. ठीक है, क्योंकि रीडिंग्स आसपास ही है तो वो डिस्चार्ज की वैल्यूज भी आसपास ही रहेगी, तो तीनों को हम लोग डिवाइड बाय 3 करके उसका क्या कर सकते हैं, एवरेज कोएफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज फाइंड आउट कर सकते हैं, जो कि हमारा रिजल्ट रहेगा. ओके, नाउ देयर आर सम प्रिकॉशंस फॉर योर एक्सपेरिमेंट. फर्स्ट इज ऑल द कनेक्शन मस्ट बी परफेक्टली टाइट. सेकेंड इज एंज्योर प्रॉपर कनेक्शन बिफोर स्विचिंग ऑन द सप्लाई. एंड थर्ड इज कीप सेफ डिस्टेंस फ्रॉम मूविंग पार्ट्स. फोर्थ इज यूज क्लीन वाटर इन द सम टैंक. एंड फिफ्थ इज यूज ऑल द कंट्रोल्स एंड स्विचेस केयरफुली. एंड सिक्स्थ इज ड्रेन ऑल द वाटर आफ्टर कंप्लीशन ऑफ एक्सपेरिमेंट.